हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक आप सभी के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ अच्छी है कि जिस CHSL का आप रिजल्ट वेट कर रहे थे टाइपिंग का, उसका रिजल्ट है जो कि आपका अनाउंस्ड कर दिया गया है SSC की साइट पे। आप ये देख सकते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन CHSL डिक्लेरेशन ऑफ द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ द कैंडिडेट टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो दोस्तों, हम थोड़ा सा इस राइटअप को देख लेते हैं और लिस्ट है जो कि SSC की वेबसाइट पर डाल दी है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है डिक्लेयर रिजल्ट ऑफ टायर 2 ऑफ कंबाइंड सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन 2018 एंड देर आफ्टर एन एडिशनल रिजल्ट वॉज ऑल्सो डिक्लेयर्ड ऑन 27/8/2020। अब ये दोस्तों, जो जिन भी कैंडिडेट ने DEST दिया था, ये आपका कट ऑफ परसेंटेज है कि एरर कितना है, मिस्टेक्स कितनी है, वो दिया हुआ है। इसमें EWS और बाकी कैटेगरी के लिए 7% है और UR के लिए एरर परसेंटेज है जो कि 5% ही है। और एरर मिस्टेक जो आपकी कि इतने तक हो सकती है आपकी DEST और कैग में ये इतने इतने स्टूडेंट अवेलेबल हुए थे। और ये जो बाकी बचे हैं कैटेगरी बाकी जो पोस्टें हैं उनके लिए है कट ऑफ परसेंटेज है जो कि आपकी EWS SC ST OBC के लिए 10% और UR के लिए 7% है। 17,718 कैंडिडेट है जिन्होंने की टोटल क्वालिफाई किया है। और दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो ये जो भी अपनी रीजनल वेबसाइट है उन पर जल्दी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट डाल दी जाएगी। तो उम्मीद है कि अब जो आपका रिजल्ट है वो 1-1.5-2 मंथ में अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा दिया जाता है तो जल्दी अनाउंस कर दिया जाएगा। और आपके जो भी मार्क्स हैं वो 15 तारीख को वेबसाइट पर डाल दिए जाएंगे कमीशन की, जो कि आप 30 जून तक देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपके लिए बहुत ही गुड न्यूज़ है और बहुत ही अच्छी न्यूज़ कह सकते हैं, क्योंकि हम इतने टाइम से वेट कर रहे थे। तो उसका आखिर फाइनल हमें मतलब कि आगे कुछ उम्मीद है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अब जल्द हो सकती है, क्योंकि धीरे धीरे क्या है कि स्टेट्स में लॉकडाउन भी खुल रहे हैं। तो आप बाकी फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के लिए। थैंक यू दोस्तों, अभी की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।